इम्पोर्टेड वीडियो बना रहा हूँ। ये देखिए, एक लाइट आया है रिपेयर के लिए। इसमें दो रिटर्न बैटरी है, इसके अंदर दो वाला बैटरी है। इसमें दो वाला बैटरी था। इसमें ये जो है ये बैटरी फिर नहीं चल रहा था। तो उसका कारण क्या है कि ये जो पिन है, ये जो पिन है सॉकेट पिन, ये जो सॉकेट पिन है, इसको ये पिन आता है कि दुकान में ऐसा पिन आता है। ये देखिए, ऐसा पिन आता है, ऐसा वाला पिन। ये सॉकेट के अंदर बैठ के वो ये बैटरी को चार्ज भी करता है और बैटरी में भी चलने वाला ये ऐसा वाला पिन आता है। जो दुकान वाला ने दिया ऐसा पिन, ये देखो, ये पिन क्या हो गया कि ये पिन सॉकेट में डालते ऐसे वो जाके शॉर्ट हो गया। जो बैटरी के कनेक्शन जाते हैं ना, वो शॉर्ट हो गया। शॉर्ट होने से क्या हो गया, बैटरी के वायर पूरा जला। बैटरी का वायर पूरा जला। देखो इसमें आई। उसका बाद स्विच भी ख़राब। ये जो सॉकेट है ये गर्म होके पिघला। ये देखो, ये गर्म होके पिघला है। हाँ, इतना ख़राब हो गया। लेकिन छोटा सा मिस्टेक के लिए जो कस्टमर था उनको तो पता नहीं है, जो बेचने वाला उनको तो जानकारी होना चाहिए। ये ऐसा पिन घुसा के वो सॉकेट को ख़राब कर डाला, सॉकेट ख़राब डाला। ये ऐसा पिन आता है। ओके, मैंने अभी कस्टमर को बोलेगा जाके, ये पिन मिलेगा तो आपका रिपेयर हो जाएगा। ओके, इतना सा था छोटा सा वीडियो।